एक छोटा पपी था जो अकेला सड़क पर भटक रहा था। एक दिन उससे एक पुराना रोबोट मिला जो थोड़ा टूट फूट सा था पर दिल का बहुत अच्छा। रोबोट ने पपी को खाना दिया और ठंड से बचाया। पपी रोज रोबोट के साथ बैठकर उसकी बातें सुनता। लोग रोबोट को बेकार समझते थे पर पपी के लिए वही उसका सबसे बड़ा दोस्त था। एक दिन रोबोट की बैटरी खत्म होने लगी। पपी रात भर उसके पास बैठा रहा, जैसे कह रहा हो तुम अकेला नहीं हो। सुबह लोग आए, रोबोट को रिपेयर किया और दोनों फिर से मुस्कुराने लगे।